जो बाबा का बुलडोजर कहा जाता है, जी हाँ, वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और आप देख रहे हैं कि कैसे यहाँ पर घरों को तोड़ा जा रहा है। और ये जो गलियाँ हैं, आप इन गलियों को अगर ध्यान से देखें तो आपको दिखाई देगा कि ये सकरी एरिया है। जी हाँ, अगर आप बुलडोजर के पास हम आपको जाके दिखाएं कि ये जो गली है आगे की, अगर आप इसे देखेंगे तो ये बहुत ही सकरी सी गली है। ये बहुत सकरी गली है और इस गली को अगर आप देखेंगे तो ये बहुत ही पतली गली आपको लग रही है। और इन्हीं गली को चौड़ा करने के लिए ये बुलडोज़र का जो कार्य है वो किया जा रहा है।